हेलो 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 माइक चेक माइक चेक हेलो यू गाइस सो बेटा हेलो टुडे वी विल स्टार्ट विद द प्रैक्टिस ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑन सिंड्रोम मास. आई नो दैट टाइम इज वेरी लेस so I'll not be able to solve much more problems, but I will try my level best to give you the idea. Okay? Mother time is over. I am sure. Can I go to the class meet again? Something. How will it take 5 minutes? This is. Till that, I will solve one problem and you solve it out. So, yesterday we have discussed Abu Abdullah problem. Second, if M1 and M2 go
away. By put. Then in both case, what is the displacement of center of mass? Okay? Everybody have understood the problem? The language may be different in different groups. This language is very simple so that you will be able to answer. So first, I need to say both come close together by 4 meters. Means initially they are at 10 meters. So distance between them will decrease by 4 meters. Now, I am not telling you that this will go, this will go, this will go. I don't worry about that. This can be steady. Because I am displacement. If I am asking velocity, from where?
करना इज बिफोर मूविंग, है ना। तो कितना, अब ये 10 बाय 3 था पहले, मतलब कितना आएगा देखो बेटा, लाइन पे अभी 10 बाय 3 था, मतलब कितना 3.33, है ना, मतलब 3.3 था ओरिजिन से, अभी 4 चला गया, मतलब शिफ्ट कहाँ हो गया, उधर चल रहा है, डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा 4 माइनस 10 बाय 3, therefore हाँ डिस्प्लेसमेंट विल बी 4 माइनस 10 बाय 3, सो 2 बाय 3 ना, 2 बाय 3 मीटर टुवर्ड्स कहाँ जाएगा, ओके सो ट्राई टू कंप्लीट इट। अभी आप अपना अपना करो, अभी वो अवेज है तो यही खाली चेंज करो, तो फाइनली क्या हो जाएगा कि इसको यहां से शिफ्ट करेंगे, पहले तो इसको ओरिजिन माना है, इसको ही ओरिजिन मानना पड़ेगा, वहां से 2 मीटर शिफ्ट किया तो उसका ओरिजिन बन जाएगा -2, अरे ये सो नो, इसका बन जाएगा +12, वो लीजिए करो, है ना, डू इट, ये हो गया बेटा पूरा, इधर जा जाओ मैं सेकंड हाफ करोगे, ठीक है।
So with how much distance? Half. So जेवढे distance तुम्ही move करा, जेवढे तो बस half तो shift होणार. अरे सर, if I have shifted by 2 meter, 1 + 1 same. आता 2 meter ने कमी झालं ना, so जे येईल त्याच्या परत half नाही येणार. And initial, like an okay, logically do that. No need to calculate. Understood? अरे सर, I think it's clear. I'll go for another this. I'll go for motion of center. Okay? One example we'll take for that. Problem 2. Mass m1 is equal to 50 kg. m2 is equal to 40 kg. M1 moving with velocity I cap plus 2 j cap meter per second, or M2 is moving with velocity 2i cap plus j cap meter per second. Question is, what will be the velocity of center of mass? कर सकोगे बेटा? फॉर्मूला क्या यूज करोगे बेटा? मालूम है तुमको? टू इंटू द फॉर्मूला रिया यस बेटा, बेटा इंटू फॉर्मूला बेटा विदाउट टॉकिंग डायरेक्टली, नो नो प्रॉब्लम. एम वन बी वन हाँ बोलिए बेटा. हाँ बाबू लोगों बी सी एम एम वन बी वन प्लस M2 V2 और बस कर सकते हो क्या? बेटा कितना है बेटा? M1 कितना है? 50 I cap plus 2 J cap plus 40 2 I cap plus J cap upon 90 है? कितना बनेगा बेटा? 50 plus 40 40 2 जा 80 80 plus 50 130 I cap plus 100 and this 40, 140 j cap upon 90. तो इस इसमें से मैं क्या कर सकता हूँ? 0 निकाल सकता हूँ. 30 i cap plus 14 j cap upon 9. तो velocity कितना बन जाएगा? 30 by 9 i cap plus 14 by 9 j cap meter per second. अगर speed पूछा कितना आएगा? कुछ नहीं है. This square plus this square is का root. अभी मैंने ऐसे calculate करके नहीं लिया, इसलिए ऐसे value आया. Exam में आपको ऐसा value आएगा जिसका आप निकाल सकते. Okay? हो गया? Problem number 3 दे देंगे आपे, आपको करना है अभी. Problem number 3. एक body दिया है, ऐसा. 3 object है, उनको मिला के दिया. तीनों का भी mass, हाँ? All have mass m and radius A and they are of same material. Okay, but when you think about it, it's a time.
by position of center of mass from center of body A, root of A, root of B, root of C. समझ गया? ठीक से लिखो इसको, आराम से लिखो, ठीक से लिखो। ये मेरा क्या बॉडी ऐसा टच किया है कि हाफ पोर्शन के हिस्से निकालना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन बताओ। अरे समझ गया ना? अरे ये सब नो सुना सेंटर ए सब बी सब सी ये और एक From A, position of center of mass from A. That is A. Kindly note
the same. संडे को मेजर टेस्ट है 9 से 12 वैसे स्कूल ऑफलाइन अनिते पर मिल गई ठीक है
Firstly, complicate. Atharva. No, Atharva. Sitte, isme kya naam tha? Sawan, na? Sahil. Sahil. Zarkar. कोऑर्डिनेट तरी काढा. सपोज डिफिकल्ट असेल तर मग जर आपल्याला बघायला लागेल कोऑर्डिनेट्स काढा. एनी पॉईंट कोऑर्डिनेट्स इज नो प्रॉब्लेम, है ना. कोऑर्डिनेट्स काढल्या सांगा. इफ इट इज डिफिकल्ट देन विल स्टॉप आउट दॅट दॅट डिस्टन्स वी ट्राय टू कॅल्क्युलेट. नो प्रॉब्लेम. आयडिया करा. एक सांगू, इट सांगू. Bye.
upon root 3 by 9. All right. Okay. Question number 7. Suppose it is here. X is minus 5 by 9. Yeah. Root 3 by 9. Over. Suppose it is. Okay. So, where shall I show? Here I show. Here it is supposed. This will be R will be R. Minus 5 by 9 I cap plus root 3 by 9 j cap. So magnitude will be root of square of this. So 25 by 81 plus 3 by 8. 28 by 81 root. 81 is root 9. 28 is approximately given root 28 by 9. Did you get the same answer? Root 28 by from A. But root 28 by 9, distance is there. No problem. You put the color on? You don't. Center of mass at
So no need to do this. Okay, correct my section there. For the second one. Shaded portion by the way. We will do this, no problem. I have many problems. That is a problem. Upward. ये है 2a, हाँ ये है 2a, c इसको बोलते हैं 0 0, ये मेरे को मालूम c2 बोलता c2 मेरे को मालूम आपको क्या ओके अभी शेडर डिजाइन कौन सा है का फोर्थ दिस बार I'll go there and explain them. Till then, you copy it. Square cuts.
square. Side फिर से कितना? 2a, ये b 2a. मैंने क्या किया? I have folded. इसको इसके ऊपर बिठा दिया. इसको इसके ऊपर. इसको मैंने कट किया. ओके? और इसको भी इसके ऊपर बिठा दिया. इसको मैंने कट किया. अरे सर, तो अभी फाइंड सेंटर ऑफ मास ऑफ शेडेड रीजन. शेडेड कौन सा रहेगा? ऑफकोर्स यहां पर यह करने का जरूरत नहीं. लॉजिक दो मिनट देता हूं. Yes, how many of you saw this? Nobody? Say this. O, 0, 0. No need to use this formula. टोटल मास ये भी बोलते हो. टोटल मास इज कैपिटल एम. टोटल ये पहले था ना, इसे वो मिलाते हैं कैपिटल एम. लिख लो बेटा, लिख लो. चलो चलो डूइट फास्ट. Morning only somebody asked me doubt, so I solved it. So I thought it is better to discuss with you. So for everybody, that is only our duty. You have to want to discuss with us. So, देखो, मेरे को बात कुछ मालूम नहीं. मैंने इसको fold किया. So, I am considering these two bodies at different one. इसको body number 1 बोलता हूँ और ये जो बन गई है इसको body number 2 बोलते हैं. हो गया? यहाँ पे इसको 1 बोलता हूँ, यहाँ पे इसको इसको इसके ऊपर fold किया है, इसको इसके ऊपर fold किया है. मतलब इसको मैंने fold निकाला और इसको आधा रख दिया. तो इसका mass कितना बन जाएगा ना? अरे सो एरिया से कहते हैं तो आप सेंट्रोइड उसका वो देन यू विल बी ऑर्थो सेंटर कैलकुलेटिंग सेंट्रोइड ऑफ आइसोसेलस राइट एंगल ट्रायंगल एंड यू गो इन दैट डीप. नो नीड टू डू. कितना भी ये हो पेपर उसको उसका मास रहेगा माइक्रो में रहेगा. अरे सो सो मास विल बी हाफ. इसको इसके ऊपर लगा दिए मतलब मास वो चला नहीं गया, इसमें ही है. सो ये भी एम बाय टू हो जाएगा. अरे सर यहाँ पे सेंटर है मेरा बराबर, तो इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे आएगा? यहाँ पे आएगा. अरे सर कहाँ पे आएगा? कॉमन पॉइंट, मीटिंग पॉइंट, इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ डायगोनल्स. ये इसका इसको कोऑर्डिनेट कितना बन जाएगा? अरे बोलिए बेटा. हाँ एक्स कोऑर्डिनेट ये कितना बन जाएगा? माइनस a by 2. ये 2 है, इसका हाफ a हो गया. a का भी हाफ a by 2 और लेट पे माइनस a by 2 और ये जो डिस्टेंस है तो आपको मालूम है दिस विल बी योर आइसोसेलस राइट एंगल ट्रायंगल. ये सॉल्व और तो इसका अगर निकाला तो आता है h by 3. अगर ये पूरा h है h by 3 का यहां से कितना है करिए बोलिए बेटा a बाय 3. अरे सॉरी नो एवरीबॉडी अंडरस्टूड? तो कितना है बेटा? यह आएगा a बाय 3. हो गया. अभी इसका दोनों का मिलन एक कट करेंगे है ना. अरे सॉरी
सो मेरे पास दो मासेस है, एक ओरिजिन से माइनस एक थ्री बाई टू पे है, इसका मास एक बाई टू, दूसरे का मास एक बाई टू है, ओरिजिन से कितना है एक बाई थ्री पे। तो मेरा फॉर्मूला कैसे आएगा, हाँ SCM, why there is no change? अरे why there will not be any change? SCM, हाँ m1, no need to write m1 x1, m1 कितना है बेटा m by 2, x1 कितना है माइनस a by 2, स्कोर डाउन उसको, हाँ प्लस पूरी दूसरे का इसका मास कितना है m by 2, इसका सेंट्रल मास कितने डिस्टेंस पे है प्लस a by 3 डिवाइडेड बाय m by 2 पे m by 2 n, तो यहाँ से सबसे n कैंसिल कर सकता हूँ, ये क्या बच गया माइनस ए बाय फोर प्लस ए बाय सिक्स अपॉन कुछ नहीं, अरे ऐसा ये कितना हो जाएगा सिक्स माइनस सिक्स प्लस फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव मतलब ए बाय ट्वेल्व माइनस ए बाय ट्वेल्व, सो आर सी एम विल बी माइनस ए बाय ट्वेल्व जीरो, क्योंकि वाई तो चेंज नहीं हुआ क्योंकि ओरिजिन है। What my point? Understood? जानवर तो नाम ही सब कुछ नहीं। हाँ, सामुनो। दिव्या दिव्या सब आओ। तुम तारकर जानवर को दावा दे दे। L है ना, तो
ऐसे मास इसका एंगल किसका ओके अरे सर ओके क्वेश्चन क्या है इधर उधर प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि आई हैव नॉट टेकन फ्रॉम एनी ग्रुप ऑन माय ओन आई हैव जस्ट कंस्ट्रक्टेड सो देयर मे बी एनी लूप होल सो दैट वी विल एडजस्ट बट आई होप दैट देयर विल नॉट बी एनी फाइंड डिस्प्लेसमेंट ऑफ सेंटर ऑफ मास वाई adjusting arrangement from 1 to 2 okay all right so okay isko thoda halka kar de chalega all right so kya kar de beta ye m wagera hai isko halka kar de इसको डायरेक्टली बोलते हैं 10 केजी हाँ देखो इसको 10 केजी बोलते हैं इसको बोलते हैं 5 केजी और एम बाई टू कितना होता है 2.5 इसको बोलते हैं 2 मीटर मीटर ये बन जाएगा 1 मीटर ये कितना बन जाएगा 0.5 मीटर ओके ओरिजिन कुठे गया ये आहे या सगळ्याला जोडून घ्या अरे असे सेंटर ऑफ मास कुठे सेंटरला हाँ ये पण सांगतो तुम्हाला इट इज केप्ट इन बिटवीन आता क्वेश्चन ने आता मोठा आहे ना तो हाँ सगळं देणार ते देयर अरेंज द सेकंड मास इज केप्ट एक्झॅक्टली एट द मिडल पोर्शन ऑफ फर्स्ट मास देन द थर्ड मास इज आल्सो केप्ट एक्झॅक्टली एट द मिडल पोर्शन ऑफ सेकंड मास नाउ दे आर डिस्प्लेस्ड सच दैट दिस विल बी आल्सो बोथ ऑफ देम टुगेदर विल बी एक्झॅक्टली एट द मिडल पोर्शन आणि आता काय करणार तुम्ही ए 1 मीटर ना 1 मीटर वाली ये किती 0.5 बरोबर सो 1 प्लस 0.5 1.5 येईल उरले किती मग ते पण तुम्ही ऍडजस्ट सो फाइंड आउट द पोझिशन ऑफ सेंटर ऑफ मास ओके विल यू डू नाउ हाउ मच टाइम इज रिमेनिंग 15 मिनिट्स आर सो इट्स योर ड्यूटी टू कंप्लीट दिस ओके आई गो देयर एंड चेक whether they have understood that or
then mostly it will be parent. Mostly, yeah? Maybe. Swasti, ask. Jai, completed? Oui. पहले x u m y c u m करा, नंतर x dash y dash करा, okay? चलो तो this one. Number one. So I will draw only the diagram. It's not passes. Okay. Consider, I will consider origin at C1. Origin will be at C1. C2 would have said, right? C1 is here. Equilibrium 0, 0, 0. C2 would have said 1 meter, 0.5. And here is 1, which is 1.5. That is all. C2 will be 1.5. C2 and C3. How distance we did? 0.5, 0.20, 0.75. How is all? 0.7. How is all? C1. C2, C, this will be 1.5 and this will be, okay. Second line, na? Yes, C1 will be there only, C2 will shift now, na? Okay, so how much? Out of that one is over. 0.25 is out.
degree is 0.5. 0.5. Is that 0.5 is about half? So if you do also half. 0.25 only answering problem only. That will not be 1.5. Okay. Half. आपको वर्ड आपना थोड़ा सा आवाज जिससे सिर्फ वो आप दिस इज 1.5 आई एस और आपको वर्ड आपना आवाज जिससे एच हाइट आप होते एक दिए वर्ड एक 0.5 वर्ड आप सो हाँ 0.5 एंड दिस विल बी 0.5 ओके अरे एवरीबॉडी अंडरस्टूड और नॉट C3 where it will go? Of course here 0.25 right? So here 1.5 plus half 0.25 and upside only half of this erase or no? This will be 0.25 okay? So the coordinate color is it? Half 0, 0 again 0 1.5 this will be 0 0.75 array sir as about it sir 0, 0 aage diye ha aage ikde ki diye 0.25 comma height ki thi 2 yes sir ye kitna hai beta ye इधर माइनस 0.25 कॉमा हाइट कितना ये 1.5 और 1.25 हाँ 1. चलो चलो करो बेटा ये कितना आएगा अभी हाँ एक्स डायरेक्ट बोलो M1 की थी 10 0 प्लस M2 5 ना 5 into 1.5 9 0 ये 0 हाँ yes Y हाँ बोलो बोलो क्या 10 into 1.5 sorry 10 into 0 प्लस 5 into 1.5 प्लस 2.5 into कितने? 9 होगा। हाँ सप्लाई ले। 1.5 प्लस है उसमें ना। ठीक है ना? 2.25 है ना? 2.3 अपॉन 17.5 अरे सर, जब तुम्हारा वेटिंग पड़ा था सेल, तो ज़्यादा 20 या यारा टेन या यारा फाइव सो कोई ना तेरी सर सो मेथड आई हैव शोन यू नाउ इट इज अप टू यू हाउ टू सॉल्व बिकॉज़ आई हैव नॉट टेकन फ्रॉम द बुक सो वैल्यूज आर नॉट एडजस्टेड यू एडजस्ट द वैल्यूज ओके यारा 2 मीटर 4 मीटर या 4 या यारा कितनी या 2 या यारा और कौन गया सो ये सर बिटवीन वन ऑफ थिंग है 20, 20, 10, 10, 20, 10, and 5, kg, 4, 4, 2, 2, 5, g, इधर क्रिटिकल होता ना कैलकुलेशन से क्या प्रॉब्लम हो सो 0.75 में 3 बाय 4, 1.5 लिखी थी, 1 इंटीजर 1 बाय 2, जस्ट 3 बाय 2, हाँ1.25 9 by 4 3.3
important to us, sir. किती किती वाढत जाणार फोर फोर पॉईंट ट्वेंटी फाय वन बाय फोर सो झिरो इंटीजर वन बाय फोर मीन्स झिरो पॉईंट वन इंटीजर सॉरी वन पॉईंट ट्वेंटी फाय वन प्लस फोर फाय फाय पॉईंट ट्वेंटी या टू पॉईंट ओके सो गाइस आय थिंक इट्स बेटर टू स्टॉप One problem I will give you. So write down the problem. Take the data. Two masses of 10 kg and 20 kg, two masses, problem number kiti ma? 10 na? Over. Two masses of 10 kg and 20 kg have position vectors. Two masses of 10 kg and 20 kg have position vectors I cap minus j cap plus 2 k cap two masses of 10 kg and 20 kg have position vectors I cap kya bolo minus j cap plus 2 k cap and 2 i cap plus j cap minus k cap 2 i cap plus j cap minus k cap find position vector of center of mass find position vector of center of mass okay this is problem number 10 over is it not over is it over it is not over problem is over next problem number 11 kya likhta hai ye bhi likhna hai
Number one, find CM in each case. CM in the coordinates. This is case one. This is case two. अरे क्या कर रहा है? Displacement कर रही हूँ. साले, तो क्या करना था? निकालना है उधर. You have to do. Find displacement of C. निकाल दो. First ये दो rods. हाँ, ये क्या? तीन rods. Three uniform rods of length L and mass M. Three uniform rods of length L and mass M each. So first we can get that, level. A rod of L as a unit. At the PD, from the origin, and the recreating. So, the center of mass pillar is displaced as. Are you so? So, first calculate coordinates of center of mass. In first case, coordinates of center of mass in second case. And displacement is considered at R2 minus R. Okay? I know that time is over. So, I will go. Thank you.